माशाल्लाह जी ज़बरदस्त। हमारे समंदर में जो है मछलियों की कमी नहीं है माशाल्लाह। ये बिल्कुल किनारे से अभी हमारी एंट्री हो रही थी और ये हमारे भाई हैं जिन्होंने अभी एक खबरदार निकाला। बहुत ज़बरदस्त, थोड़ा आगे कीजिए। ज़बरदस्त साइज का दाना मारा इन्होंने। ये सारा नुमान भाई की मेहरबानी। 2.25 किलो का दाना निकाला। मछली है भाई, मुझे तो इसे डर लग रहा है। थोड़ा पीछे ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत ज़्यादा भी, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त। सो क्या थी एक और स्ट्राइक माशाल्लाह ज़बरदस्त। जी नमन भाई इधर दिखाएगा। बहुत ज़्यादा भाई, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। क्या कहेंगे आप शिकार के बारे में? करना चाहिए नहीं करना चाहिए? हमारी से भी भाईजान कभी कभी अच्छा शिकार हो जाता है। ज़बरदस्त, बहुत अच्छे साइज में, बहुत बेहतरीन। उल्टा क्यों पकड़ा, सीधा पकड़ो भाई। बेहतरीन है इसकी तो। दोनों तरफ ना पकड़ा, उल्टा भी सीधा भी। ज़बरदस्त। कमारी से जो है शॉर्ट टाइम में अच्छा शिकार है, बेहतरीन है। बाकी हमारे बंदों ने ये जी हमारे नुमान भाई ने माशाल्लाह शिकार किए बड़े बेहतरीन साइज में, जो है वो खबरदार बेहतरीन साइज में। ये बेहतरीन है। एक अनोखी चीज़ मेरे लिए जो थी वो है ये आधा केसर है ना, केसर की चपाती है ये। अबे यार माशाल्लाह यार, क्या चीज़ है, अल्लाह पाक की कुदरत है। इसकी आंखें भी ये जो है ये भाई का अच्छा हो गए। ये आंखें भी, ये हमारे आज नुमान भाई की मेहनत है।